close our eyes and look to our Lord in prayer. Gracious Heavenly Father, Lord, we thank you for helping us to enter this new year. Lord, 2020 was not a good year for many of us. In spite of all hardship we could experience, your presence in our life. Lord, we are not sure of this year 2021, but one thing we know, that you are our creator, you are our sustainer, you are our redeemer, you are our liberator. Knowing the reality, help us, Lord, to cling on to you. And as the psalmist says in Psalm 27, one thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and seek him in his holy temple. Help us, O Lord, to give you priority in our life. Help us, O Lord, to seek you in every moment of our life. Lord, we pray for this day. Lord, anoint us to minister from the word of God. And let the word of God may reach to the people in a powerful way. And help us, O Lord, to rededicate our life and to wait upon you. As the psalmist says, I waited for the Lord and he inclined unto me and heard my cry. Thank you, Lord, for listening to our prayer. In Christ's name we do pray. Amen. Amen. Grish, greetings to you all in the sweet and wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. हमारे प्रभु के मीठे और मधुर नाम में हम आप सबों का अभिवादन करते हैं। It is indeed my joy and privilege to come once again in this platform to minister from the living word of God. फिर से एक बार परमेश्वर के इस जीवित वचन में से अध्ययन करवाने के लिए जो अद्भुत अवसर मिला, ये मेरे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है। I appreciate God's anointed servant Pastor Joel Christen for his hard work and connecting us with servants of God all across the globe. और Dauntless Pulpit के लिए भी परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं कि हम पूरे विश्व में से अलग-अलग विद्वानों के साथ हम परमेश्वर का वचन बांट सकते हैं. Word of God is so powerful and so encouraging. प्रभु का जो वचन है वो बहुत ही सामर्थ्यवान है और प्रेरणादायक है. May I ask all the listeners, if you're not having the habit in life, commit it to yourself in the word of God and start your day in word of God and in prayer. And I can assure you, God will be with you in rough and tough situations of life. और मैं प्रत्येक सुनने वालों को फिर से एक बार यह चुनौती देना चाहता हूं कि आप जब अपने दिन की शुरुआत करें तो दिन की शुरुआत भी प्रभु के वचन और प्रार्थना के साथ करें, कि आपके जीवन में कोई भी परिस्थिति क्यों ना आए पर फिर भी आप दृढ़ खड़े रह पाएंगे. This morning my message is based on the theme, waiting is not wasting, it is winning. और आज के सुबह का जो मेरा संदेश है वो इस शीर्षक पर आधारित है कि प्रतीक्षा करना मतलब कि बर्बाद करना नहीं है परंतु विजेता होना है. Waiting is the most difficult thing which we face in our life. प्रतीक्षा करना हमारे जीवन की शायद सबसे मुश्किल ऐसी चीज हो जिसका हम सामना करते हैं. Waiting requires patience. और ये जो प्रतीक्षा करने की जो बात है इसके लिए हमारे अंदर धीरज का होना जरूरी है. How you observe the flower bud? आप किसी तरह से अगर किसी उगते हुए फूल को अगर आप देखें. Now there are two ways to turn the bud into a flower. दो तरीकों से आप उस उगते हुए फूल को एक फूल पूरा बना सकते हैं. One is human effort and second, wait for God's time. पहली बात यह है कि आप खुद अपना परिश्रम डालकर उसे फूल बना सकते हैं या फिर दूसरा कि परमेश्वर के समय की वाट देखें.
Many times we try to turn the bud into a flower, not realizing that the bud is delicate. और काफी बार हम उस पुष्प को जो है अपने आप अपने संघर्ष से अपने परिश्रम से उसे फूल बनाने की कोशिश कर देते हैं, हम ये नहीं समझ पाते कि वो जो फूल का जो उगने वाली चीज है वो बहुत ही नाजुक है. In spite of knowing it, we attempt to experiment, which ends up in discouragement and disappointment. और ये जानते हुए भी हम काफी बार प्रतीक्षा नहीं कर सकते हैं और इसकी वजह से काफी बार परिणाम स्वरूप में हमें बहुत ही निराशा का सामना करना पड़ता है. Why it happened? We can draw many reasons, but one of the main reason is lack of patience. और ये ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, पर प्राथमिक कारण शायद ये है कि धीरज का ना होना. So what is required? तो इसका मतलब है हमें जरूरी क्या है अभी? Waiting for God's timing. परमेश्वर के समय की प्रतीक्षा करना. We see the bud in the evening and in the morning it becomes a flower. हम उस कली को रात को देखते हैं और सुबह तक भोर तक तो वो एक फूल बन जाता है. How it happens? ये कैसे होता है? It is God's creative art and a master plan, for he works even when we are tired. और ये तो परमेश्वर की कारीगरी है और परमेश्वर का कार्य है, भले ही हम थक भी क्यों ना गए हो. He is awake when we are asleep. वो जागृत होता है जब हम सोए हुए होते हैं. One of the beautiful psalm is Psalm 121 verses 1 to 8. और सबसे एक बहुत ही सुंदर ऐसा भजन संहिता है, भजन संहिता 121, उसका 1-8 पद. Where it says, I will lift up my eyes to the hill. From where does my help come from? My help comes from the Lord who made heavens and earth. और जहां पे प्रभु के वचन में इस प्रकार लिखा है कि मैं अपनी आंखें पर्वतों की ओर उठाऊंगा, मुझे कहां से सहायता मिलेगी? मुझे सहायता यहोवा की ओर से मिलती है जो आकाश और पृथ्वी का कर्ता है. He will not let your foot be moved. He who keeps you will not slumber. वो तुम्हारे पांव को टलने ना देगा, तेरा रक्षक कभी ना ऊंघेगा. Behold, he who keeps Israel will neither slumber nor sleep. सुन, इज़राइल का रक्षक वो न तो ऊंघेगा न सोएगा. And then the psalmist is saying 4 times with the subject the Lord. It says the Lord is your keeper, the Lord is your shade on your right hand. The sun shall not smite you by day nor the moon by night. The Lord will keep you from all evil. He will keep your life. The Lord will keep your going out and your coming in from this time forth and forevermore. और फिर उसके बाद वो 4 यहोवा तेरी इस वाक्य से शुरू करता है. वो कहता है यहोवा तेरा रक्षक है, यहोवा तेरी दाहिनी ओर की आड़ है, न तो दिन का धूप न तो रात को चांदनी से तेरी कुछ हानि होगी. यहोवा सारी विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा, वह तेरे प्राण की रक्षा करेगा, वह तेरे आने यहोवा तेरे आने जाने में तेरी रक्षा अब से लेकर सदा करता रहेगा. So my dear brothers and sisters, in your life journey, let Yahweh, let Jesus be the subject and you allow God to work in your life. मेरे प्यारे प्रियजनों, आपके जीवनों में भी यहोवा को, परमेश्वर यीशु मसीह को आप प्राधान्य दीजिए कि वो आपके जीवन में आपकी अगुवाई करे. Many times when God gives us a message of warning, we hardly take it because we don't prefer questions in life. और काफी बार जब परमेश्वर हमें चेतावनी का संदेश देते हैं तो उसे हम गंभीरता से नहीं लेते हैं, क्योंकि हमें हमारे जीवनों में मुश्किलें चाहिए ही नहीं. We ask question to God and we expect answer from God.
हम परमेश्वर को प्रश्न करते हैं और हमें अपेक्षा करते हैं कि परमेश्वर हमें उसका उत्तर दे। But when God asks questions, instead of answering, we murmur, we grumble like the people of Israel. और परंतु जब परमेश्वर हमें जब प्रश्न करता है तब हम उसका उत्तर तो नहीं देते हैं पर तो हम कुड़कुड़ाते हैं, हम कचकच करते हैं इज़राइलियों के समान। We should allow God to be the master of our life, for God knows what is best and he will do the best in our life. We have to wait upon God. और हमें परमेश्वर को हमारे जीवन में प्राथमिकता से प्राथमिक स्थान देने की जरूरत है ताकि वो हमारे जीवन का हमारा मालिक बने, क्योंकि वो जानता है हमारे लिए सबसे अच्छा क्या है। परमेश्वर की हमें प्रतीक्षा, उसके दिन की, उसके समय की हमें प्रतीक्षा करने की जरूरत है। So dear people of God, do you love questions in life? तो मेरे प्यारे प्रियजनों, क्या आपको अपने आपके जीवनों में प्रश्न पसंद है? Remember, question comes during waiting period. एक बात हमेशा याद रखिए, प्रश्न हमेशा प्रतीक्षा के समय में आते हैं। Keeping the bud and flower in mind, shall we turn to the text, John's Gospel, chapter 2, verses 1 to 11. उस कली और उस फूल की बात को मद्देनजर रखते हुए आज के मनन के लिए आइए हम यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका दूसरा अध्याय खोलें। This is one of the most familiar passage right from the Sunday school day we are listening, and I assume that you all know, so I will be not reading all those verses, but I would raise few questions and will try to attempt all those answers and help us, may God help us to evaluate our own life where we are. और ये बहुत ही प्रचलित ऐसा शास्त्र भाग है, संडे स्कूल से लेकर हम सुनते आ रहे हैं, इसलिए आयत से आयत हम उसको पढ़ने नहीं वाले हैं, परंतु उन आयतों में से मैं कुछ प्रश्नों को आपके सामने रखने वाला हूं और हम उस प्रश्नों का उत्तर साथ मिलकर देना चाहते हैं और हम देखना चाहते हैं कि परमेश्वर हमारे जीवन में कहां है। All those questions which I will be raising is simple. In Sarampur or in ATA or in your exam, if people will ask this type of questions, you will evaluate, oh, so and so is my best teacher. So let me raise question. Question number one, who turned water into wine? और ये जो मैं प्रश्न पूछने वाला हूँ बहुत ही साधारण होने वाला है। सरामपुर में, एटीए में या फिर कोई भी प्रकार की बाइबल की अगर आप परीक्षा दे उसमें अगर आपको ये प्रश्न मिले तो शायद आप कहेंगे कि मेरा जो प्रश्न लिखने वाला जो है वो बहुत ही अच्छा है। सबसे पहला प्रश्न ये है, किसने उस पानी को दाखरस में परिवर्तित कर दिया? Of course we all will say Jesus. और हम सब कहेंगे कि यीशु मसीह ने। But when you go through the Bible, you will see the purpose behind makes a difference. और जब हम बाइबल में देखते हैं तो यीशु मसीह जो है वो उत्तर बहुत ही आसान है, परंतु उसके पीछे का हेतु क्या है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। In the Old Testament, Moses too turned the water, but not into wine, rather blood, which we could see in Exodus chapter 7, verses 14 to 24. और निर्गमन 7 और उसके 14 से 24 तक हम पढ़ते हैं, मूसा ने भी खुद पानी को परिवर्तित किया था, परंतु वो दाखरस में नहीं परंतु वो लहू में परिवर्तित किया था। It was a sign of God's judgment. ये तो परमेश्वर के न्याय की एक निशानी थी। But here Jesus, the new Moses, turned water not into blood. It was altogether an another sign. It is a sign of manifesting his glory, which we could see in verse 11 of John's Gospel, chapter 2. और फिर यहाँ पर यीशु मसीह जो नया मूसा है उन्होंने पानी को लहू में परिवर्तित नहीं कर दिया, परंतु यह तो पूरी विपरीत निशानी थी कि परमेश्वर के पुत्र की महिमा प्रकट हो, जैसे कि यूहन्ना रचित सुसमाचार दूसरे अध्याय के 11वें पद में लिखा हुआ। By doing this, Jesus brought joy and happiness in the life of the family and the invitees. और ये चिन्ह करने से यीशु मसीह ने उस निमंत्रित किए गए परिवार के लिए और सभी के लिए एक आनंद और उत्साह का एक समय लाया।
when we come to the end of the gospel, Jesus, knowing that all was now finished, said to fulfill the scripture, I thirst. और फिर इस सुसमाचार के अंत के भाग में हम देखते हैं कि सारे शास्त्र वाचनों को, पुराने नियम की जो भी भविष्यवाणियां थी, वो जब संपूर्ण हुई, तब उस संपूर्णता की आर पर आते हुए यीशु मसीह ने कहा वधस्तंभ पर से कि मैं प्यासा हूं. Instead of quenching his thirst by providing water, they put a sponge full of vinegar on the hyssop and held it to his mouth. और उनको पानी देने की जगह पे उनको वो विनेगर उनको दिया गया वहां पर. When Jesus has received the vinegar, what he said, it is finished. In Greek it is written, tetelestai, and he bowed his head and gave up his spirit. और फिर वहां पर वो जो विनेगर उनको दिया गया उसके बाद यीशु मसीह ने कहा कि संपूर्ण हुआ. ग्रीक में लिखा है टेलेलेस्टाई, और फिर उसके बाद उन्होंने अपना सर झुकाकर अपना प्राण दे दिया. Yes, we could see in John's Gospel, chapter 19, 28 through 30. ये हम यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 19वें अध्याय 28 से 30 पद में हम पाते हैं. So in John 2, he turned not merely the water into wine, but also turned the shame to honor. और यूहन्ना रचित सुसमाचार के दूसरे अध्याय में यहाँ पर हम पाते हैं कि यीशु मसीह ने ना ही केवल उस पानी को दाखरस में परिवर्तित कर दिया, परंतु शर्म को मान में परिवर्तित कर दिया. And it is very interesting, in John's Gospel chapter 19, Jesus happily took the shame to turn our shame into honor, our judgment into salvation. और ये बहुत ही आश्चर्यचकित करने वाली बात है, अच्छी बात है कि यूहन्ना रचित सुसमाचार के 19वें अध्याय में भी उस क्रूस पर यीशु मसीह ने सारी शर्म ले ली, ताकि हमारी शर्म सम्मान में परिवर्तित हो जाए, हमारा न्याय वो उद्धार में परिवर्तित हो जाए. Have you seen both verses 2 and 19 when the people in Cana were going through a season of shame? God, Jesus came in their life and turned the shame into honor. And when Jesus was at the cross, no one was there. There also, he took our shame and made us into a season of honor. And that is the purpose which I want to share behind the question, who turned water into wine? तो यहाँ पर आप समझ रहे हैं, यूहन्ना रचित सुसमाचार के दूसरे अध्याय के अंदर हम देखते हैं वहां पर जो लोग थे वो शर्म का अनुभव कर रहे थे, परमेश्वर यीशु मसीह ने उनके शर्म को सम्मान में परिवर्तित कर दिया. यूहन्ना रचित सुसमाचार के 19वें अध्याय में हम पाते हैं जब वो क्रूस पर थे उनके आसपास कोई नहीं था, परंतु फिर भी उन्होंने हमारी शर्म को लेकर उसे सम्मान में परिवर्तित कर दिया. और यही एकमात्र हेतु है जिसके लिए मैंने आपको प्रश्न पूछा था कि किसने पानी को दाखरस में परिवर्तित किया. So we can very easily say, oh, it is Jesus who turned water into wine. But why Jesus said, my hour has not yet come? And then why Jesus is using the word sign? Jesus knew one thing, the purpose for which I came to this world is to turn the fallen humanity back to God who gave his only begotten son for this world. और यीशु मसीह ने जब ये कहा, इस प्रश्न का उत्तर यीशु मसीह है वो बहुत ही आसान है, परंतु जब यीशु मसीह ने कहा कि मेरी घड़ी अभी तक नहीं आई है, और उन्होंने उस चिन्ह शब्द का उपयोग किया, इसका मतलब यह है कि यीशु मसीह को पता था, यीशु मसीह को हेतु पता था कि उनका जो आने के पीछे का जो मुख्य हेतु है वो ये है कि इस पतन में गिरी हुई ये जो मानव जात है इसको परमेश्वर के साथ पुनः स्थापित करना है, उनके रिश्ते को पुनः स्थापित करना है. और उस हेतु के साथ, उसके लिए फिर वहां पर लिखा है कि परमेश्वर ने अपना इकलौता बेटा दे दिया ताकि हम बचाए लिए जाएं. The second question which I wish to ask is how it happened, or how the water turned into wine. Who were behind? और दूसरा जो प्रश्न मैं आपको पूछना चाहता हूं इस शास्त्र पाठ में से, वो ये है कि वो पानी दाखरस में परिवर्तित कैसे हुआ. दूसरे शब्दों में, कौन इनके पीछे जिम्मेदार थे? Remember, many hands joined together,
with Jesus, and that could turn the uphill task into a season of wonder. और यहाँ पर एक बात याद रखिए कि यीशु मसीह के साथ भी अनेक हाथों ने मिलकर साथ मिलकर काम किया है, तब जाके ये शर्मजनक बात सम्मान में परिवर्तित हुई. I'm reminded of the book of Nehemiah, and we all are familiar in one of the Bible class. I already shared in length from the book of Nehemiah, so I wish not to repeat it. When Nehemiah heard that the people are going through a season of shame, instead of thinking that, oh, I am safe in the palace, he decided to come before the throne of grace and he offered the word of prayer. He waited for long 4 months, and when he approached the human king, instead of saying straight to the human king, the Bible says, he looked unto God and shared his. और नहेमाया की पुस्तक में भी हम पाते हैं, हमने आगे ही एक बाइबल अभ्यास के श्रेणी में हमने सीखा था, इसलिए मैं फिर से पुनरावर्तन उसका नहीं करना चाहता हूं. पर नहेमाया के जीवन में भी हम पाते हैं, जब नहेमाया जानता है कि उसके जो लोग हैं वो परेशानी में है, वो मुश्किल में है, वो राज्य महल में रहना उचित नहीं समझता है, परंतु वो परमेश्वर की प्रतीक्षा करता है, परमेश्वर के समय की प्रतीक्षा करता है, और फिर वो एक योग्य और उचित समय में जाके वहां के उस राजा के साथ उसकी बातचीत करने का प्रयत्न करता है, परंतु वो भी वो सीधा बात नहीं करता है, परंतु पहले वो परमेश्वर से प्रार्थना करता है, और प्रार्थना करने के बाद वो राजा के आगे वो बात को रखता है, और उसके बाद की बात हमें पता है. Yes, Jesus here in this text turned water into wine. But we could see 5 important things are taking place over here. The first, the owner of the house invited Jesus. और यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह पानी को दाखरस में परिवर्तित करते हैं, परंतु उसमें से हम 5 चीजें याद देखना चाहते हैं. सबसे पहली बात यह है कि उस घर का जो यजमान था उसने यीशु मसीह को निमंत्रित किया था उस शादी में. Psalm 127 verse 1 says, unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchmen stand guard in vain. और भजन संहिता 127 और 1 में लिखा है, यदि घर को यहोवा न बनाए तो उसके बनाने वालों का परिश्रम व्यर्थ होगा, यदि नगर की रक्षा यहोवा ना करे तो रखवाले का जागना व्यर्थ ही होगा. The question which we can ask, did they invite Jesus knowing that wine will be over and he can do wonder? और यहाँ पर प्रश्न ये है कि क्या उन लोगों ने यीशु मसीह को इसलिए बुलाया कि उनको पता था कि ये दाखरस खत्म हो जाने वाली और यीशु मसीह फिर चमत्कार करेंगे? Many times we invite Jesus when we need him, when we require. और काफी बार हम यीशु मसीह को निमंत्रित तब करते हैं जब हमें उनकी जरूरत हो, जब हमें यीशु मसीह की जरूरत लगे तभी हम उनको बुलाते हैं. Remember, Martha and Mary invited Jesus when everything was going well. और ये याद रखिए कि मार्था और मरियम ने भी यीशु मसीह को तब निमंत्रित किया जब सब कुछ अच्छा चल रहा था. In every season of our life, let me say, my dear brothers and sisters, invite Jesus in your life. Let Jesus be the center. Let Jesus be the focus of your life. If you invite Jesus and if something goes wrong, he knows what is best and he will take care of that matter. मेरे प्यारे प्रियजनों, मुझे आपको ये कहने दो कि जीवन के कोई भी पहलू में, कोई भी परिस्थिति में, आप यीशु मसीह को अपने जीवन में निमंत्रित रखिए, उनको आप अपने जीवन के केंद्र स्थान में रखिए. जब यदि आप ऐसा करेंगे तो आगे जाके अगर आपके जीवन में कुछ अगर बुरा भी हो तो यीशु मसीह उस आपदा को अवसर में परिवर्तित कर देंगे. So the first thing which we learned here is the owner of the house invited Jesus. And now the second thing is the mother of Jesus requested Jesus. सबसे पहली बात हमने यहाँ पर देखी कि उस घर के यजमान ने यीशु मसीह को निमंत्रित किया था. दूसरी बात हम देखना चाहते हैं कि मरियम जो यीशु मसीह की माँ थी, उन्होंने यीशु मसीह को विनंती की. This we could see in verse 3 of John's Gospel chapter 2. और ये दूसरे अध्याय के तीसरे पद में हम पाते हैं यूहन्ना रचित सुसमाचार में. When the wine failed,
The mother of Jesus said to him, "They have no wine." वहाँ पर लिखा है जब दाखरस खत्म हो गया तो यीशु की माता ने उससे कहा उनके पास दाखरस नहीं रहा. The question, did Mary witness the miracle of Jesus before? तो प्रश्न ये है कि क्या यीशु मसीह के कोई चमत्कार की साक्षी मरियम पहले से थी? No. ऐसा तो कुछ भी नहीं है. Verse 11 says, this is the first of his signs. और 11वें पद में लिखा है ये तो उनका पहला चिन्ह था. So how Mary came to know that Jesus has something special in his life? तो फिर मरियम को ये कैसे पता चला कि यीशु मसीह के जीवन में उनके पास कुछ खास है? Luke chapter 2, 29 to 32 gives us one of the best answers where you see Simeon and Anna's story coming over there and where it is said like this, he will be a light for revelation to the Gentiles and for the glory of the people Israel. और यह लुका रचित सुसमाचार दूसरे अध्याय 29 से 32 पद में स्पष्ट यह हमें किया जाता है जब शिमोन और हन्ना उसको देखने के लिए मंदिर में आते हैं तो वहां पर लिखा है कि वह अन्य जातियों को सत्य प्रकट करके उनके लिए ज्योति होगा और तेरे निज लोग इज़राइल की महिमा हो. So the first, the owner of the house invited Jesus. Second, the mother of Jesus requested Jesus. And third is Mary to servants. Yeah, in verse 5, commanded servants. और यहाँ पर पहली बात हमने देखी कि यजमान ने यीशु मसीह को निमंत्रित किया था. दूसरी बात हमने देखी कि मरियम ने यीशु मसीह को विनती की. और तीसरी बात पांचवें पद में हम देखते हैं कि वहां के चाकरों को आज्ञा दी गई. Mary said to the servants, "Do whatever he tells you." और मरियम ने उन सेवकों से कहा कि जो कुछ वह तुम्हें कहे तुम वही करना. The question is, what made her optimistic, knowing the fact that Jesus outrightly said, "O woman, what have you to do with me? My hour has not yet come." हमारे लिए प्रश्न ये है कि कौन सी ऐसी बात हुई वहां पर जिससे कि मरियम इतनी हकारात्मक हो गई, क्योंकि यीशु मसीह ने तो उनको इस प्रकार का प्रत्युत्तर देके कहा था, हे महिला मुझे तुझसे क्या काम, अभी मेरा समय नहीं आया है. Many times when we listen negative answer, we give up. But in the case of Mary, it was not giving up. It is known as hope to move forward. और यहाँ पर काफी बार ऐसा होता है जब नकारात्मक प्रत्युत्तर आता है तब हम आशा छोड़ देते हैं, पर मरियम के बात में ऐसा नहीं था. वो उस नकारात्मक उत्तर के बाद भी एक आशा के साथ, आगे बढ़ने की आशा के साथ वो अपना उत्तर और अपना कार्य करती है. Let me say, my dear brothers and sisters, 2020 was a year of COVID and 2021 is continuing in the same phase. But remember, beyond this, we are worshipping a creator who knows the best for us. We should never give up. We should cling on to his promises. और मुझे आपको बताने दो कि 2020 का वर्ष बहुत ही मुश्किल था, कोविड से भरा हुआ था. 2021 के वर्ष में हम प्रवेश कर चुके हैं जिसमें भी हम इस कोविड के महामारी में हम जूझ रहे हैं, वो भी अभी भी जारी है. पर मुझे आपको ये बताने दो कि हम ऐसे परमेश्वर की आराधना करते हैं जो निर्माण करता परमेश्वर है. तो आइए हम आशा को ना छोड़ दे और निराश ना हो जाए, परंतु उस परमेश्वर की महान आशा को पकड़े रखे जिससे हम जीवन में आगे बढ़ते हैं. That's why we all know the famous, many times even I repeated, cuter cuts, winner wins. और इसीलिए ये व्याख्यान बहुत ही प्रचलित है कि छोड़ने वाले छोड़ देते हैं और जीतने वाले जीत जाते हैं. The best example in the scripture is none other than the Canaanite woman, her persistence in Matthew chapter 15 verses 20 to following. और मत्ती 15 और 22 से लेके आगे जहां पर हम उस कनानी स्त्री का वर्णन पाते हैं वो हमारे लिए श्रेष्ठ ऐसा एक उदाहरण है जो बाइबल में दिया गया है.
So first we learned the owner of the house invited Jesus. Second, the mother of Jesus requested Jesus. Third, Mary to servants. She commanded the servants. And now fourth, the servants of the house executed the task. और वहां पर सबसे पहली बात हमने देखी कि यजमान ने यीशु मसीह को निमंत्रित किया था, दूसरी बात मरियम ने यीशु मसीह को विनती की, और तीसरी बात वहां के सेवकों को आज्ञा दी गई कि यीशु मसीह जैसा कहे वैसे तुम करो, और चौथी बात सेवकों ने वैसे ही किया जैसी आज्ञा दी गई थी। In verse 7 to 8, if you observe carefully, Jesus said to the servants, fill the jars with water. And they filled them up to the brim. He said to them, now draw some out and take it where? Not to ordinary people, to the steward of the feast. So they took it. और वहां पर सात और आठ पद को अगर आप देखें तो वहां पर इस प्रकार लिखा है, यीशु ने उनसे कहा मटकों में पानी भर दो, तब उन्होंने उन्हें मुंह भर दिया। तब उसने उनसे कहा अब निकाल कर इसे कोई साधारण व्यक्ति के पास नहीं परंतु भोज के प्रधान के पास लेके जाओ, और वो ये लेके गए। I was just thinking, I mean, by his grace I could complete my doctorate after learning all those things. If today Jesus will ask me to do what he asked the servants to do, taking water and asking me to go to the highest official and say, come on, drink it, it is wine. Whether I would be able to do it, I will be a bit hesitant. Maybe somewhere I will go where no one observes me. I will taste first whether it is really wine, and then only I will go and offer. That shows the faith of the servants. और यहाँ पर मैं भी काफी बार सोचता हूँ कि प्रभु की कृपा से मैंने डॉक्टरेट का अभ्यास भी संपूर्ण किया है, यदि ऐसे कोई भोज के अंदर मुझे यीशु मसीह वो पानी का मटका दे और फिर मुझे कहे कि तुम वहां पर उस मीटिंग के अंदर या फिर उस संगति के अंदर जो सबसे उच्च कक्षा का व्यक्ति है उसके पास उसको जाके तुम ये पानी दो और कहो कि ये लो ये दाखरस है, तो मैं भी शायद अपने मन में शंका लाऊंगा। कोई जहां पर मुझे कोई देख ना रहा हो वैसी जगह पे जाऊंगा और उस पानी को पहले चखूंगा कि सचमुच में दाखरस हुआ है या नहीं। परंतु यहाँ पर हम बाइबल के अंदर उन चाकरों का विश्वास देखते हैं, उन सेवकों का विश्वास देखते हैं। The question here, why did the servants follow the instructions without thinking twice that the jars are meant for purificatory rites and moreover instructed to serve to the steward? और यहाँ पर हम प्रश्न ये है कि चाकरों में ऐसा विश्वास उत्पादन कहाँ से हुआ कि वो जो मटके जो शुद्धिकरण की क्रिया के लिए रखे गए थे उन मटकों को वो सीधा लेके जाए और उस यीशु मसीह की दी गई आज्ञा का वो पालन करे। It involves risk. इसके अंदर तो बहुत ही खतरा है। But the Bible says servants have no voice, they have no right. They are expected to carry the task entrusted by their master. परंतु बाइबल कहती है कि उन चाकरों को उन गुलामों को कोई बोलना नहीं रहता है, जो भी आज्ञा या फिर जो भी कमांड उनके मालिक ने दिया हो वो उसका उनको पालन करना रहता है। Yes, we are called as servants and our responsibility is follow the instruction of our master Jesus. और हाँ हमें भी बुलाया गया है, हम भी यीशु मसीह के सेवक है और हमारी भी ये जिम्मेदारी है कि यीशु मसीह जो सूचन जो आज्ञा हमें दे उसका हम पालन करें। Remember one more thing, as they were not given the credit to fill and serve, we too should not expect or force anyone to receive credits and appreciation. एक बात याद रखिए कि जिस तरह से उन चाकरों को भी कोई भी प्रकार का नाम नहीं दिया गया, कोई अच्छा अच्छी स्थान नहीं दिया गया, उन्होंने जो भर के लोगों को परोसा, तो याद रखिए हमें भी कोई भी प्रकार के नाम के पीछे या फिर प्रचलितता के पीछे नहीं भागना। But many times we look for appreciation, we look that people should credit us. But remember, we are only the vessel and God is the one who is filling in the vessel. Our duty is to execute the task which God has entrusted to us.
और काफी बार हम भी जो है अच्छे शब्दों के लिए, कोई हमारे लिए अच्छा बोले, हमारी बड़ाई करे, उसके पीछे हम भी लग जाते हैं। परंतु याद रखें कि मैं और आप, हम तो केवल एक पात्र है, और उस पात्र के अंदर यीशु मसीह जो है उस पानी को भरते हैं और उससे उनका सामर्थ्य बहता है। So we learn the owner of the house invited Jesus. Second, the mother of Jesus requested. Third, Mary commanded servants. Fourth, the servant executed the task. And the fifth, which is the most important thing, all joined together. It was a task, a collaborated task. और यहाँ पर हमने सबसे पहले देखा कि यजमान ने यीशु मसीह को निमंत्रित किया था। दूसरी बात हमने देखी कि मरियम यीशु मसीह को आके विनती करती है। तीसरी बात, मरियम आज्ञा देती है और सेवकों से कहती है कि यीशु मसीह जैसा कहे वैसे ही तुम करो। चौथी बात, सेवक यीशु मसीह की बात का पूर्ण रीति से पालन करते हैं आज्ञाओं का। और पांचवी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, कि यहाँ पर ये सब लोगों का समूह में एक साथ मिलकर, एक टीम वर्क, एक साथ मिलकर जूथ का कार्य है ये। Have you observed only 11 verses, but I was observing minutely. First, Mary said to Jesus, then you see it, Mary said to servants, Jesus said to servants. You will see that all together the connection looks odd, no? It should be how? Mary said to Jesus, then Jesus said to servants. There should be a proper, but here you can see, all were working their duties and the end result was good. और यहाँ पर ये सिर्फ 11 पद है, परंतु इस 11 पद में भी जो नोटपात्र बात है वो ये है कि वहां पर जो वार्तालाप चल रही है, सबसे पहले यीशु मसीह, मरियम यीशु मसीह से कहती है, फिर उसके बाद हम देखते हैं मरियम सेवकों से कहती है, फिर उसके बाद हम देखते हैं यीशु मसीह सेवकों से कहते हैं। दरअसल में ऐसा होना चाहिए कि मरियम यीशु मसीह से कहे और यीशु मसीह सेवकों से कहे, परंतु यहाँ पर हम देखते हैं कि सब लोग समूह में एक साथ अपनी अपनी जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं और उसके अंत में जो प्रतिफल हमें मिलता है वो बहुत ही मीठा है। And it is very important in our church atmosphere also. Yes, we are having leaders, lay people, common people, children. When we all will work together with one mind, with one spirit, with a collaborative task, the end result will be better and we will serve our nation in a meaningful way. और हाँ, हमारी कलीसियाओं में भी यही चीज लागू पड़ती है। हमारे कलीसिया में हमारे अगुवे है, हमारे कलीसिया में दूसरे बुजुर्ग मित्र है, बच्चे है, परिवार है। हम सब जब मिलकर एकजुट होकर एक जो हेतु है उसे पूर्ण करने के लिए जब हम आगे बढ़ेंगे, तब हम अच्छी से अच्छी रीति से परमेश्वर की सेवकाई कर पाएंगे, हमारे देश की सेवकाई कर पाएंगे। When we do our best, God will do the rest, leading towards astonishment. और हम जब हमारा श्रेष्ठ करेंगे तो परमेश्वर भी बाकी का सब कुछ संभाल लेगा और अंत में चमत्कार और अचंभित करने वाली बातें होंगी। So question number 3, is it a smooth going case? तो तीसरा प्रश्न है कि क्या ये सब कुछ बहुत ही आसानी से हो गया? No. ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। Invitation was given, but wine was over. Request was made, but to some extent the response was a discouraging one. यहाँ पर निमंत्रित तो किया गया था, परंतु दाखरस खत्म हो गया। उसके बाद बिनती करने आई, परंतु बिनती का जो प्रत्युत्तर था वो बहुत ही निराशाजनक था। What have you to do with me? My hour has not yet come. Have you observed? You, me and my is coming over. What have you to do with me? My hour has not yet come. और यहाँ पर हम देखते हैं कि वहां पर यीशु मसीह का प्रत्युत्तर यह है कि हे महिला, मुझे तुझसे क्या काम, अभी मेरा समय नहीं आया। यहाँ पे तीन चीजें, मुझे, तुझसे और मेरा समय। ये मुझे, तुझसे और मेरा, ये तीन शब्दों का उपयोग वहां पर किया गया है। It is pointing to two realms. ये दो अलग अलग पहलुओं के ओर हमें इशारा कर रहा है।
My will is to fulfill the will of my father. मेरी इच्छा तो मेरे पिता परमेश्वर की इच्छा परिपूर्ण करने के लिए है. I have come to lay down my life and the time has not yet come. मैं तो यहाँ पर मेरे जीवन की बलि दे देने के लिए आया हूँ और वो घड़ी वो समय अभी तक नहीं आया है. Why your wish should disturb my plan? तुम्हारी इच्छा से मेरे जो प्रयोजन है वो क्यों हिल जाए? So see, one place the one who is in need and second the person who can supply the need. And the person who is in need is requesting and the supplier is saying, see, my plan is something different. You know, it is not smooth going. But still what Jesus did, Jesus decided to fulfill the will and that shows the beauty of God. और यहाँ पर हम देख पाते हैं कि यहाँ पर एक जरूरतमंद है और यहाँ पर एक जरूरतों को पूरे करने वाला है. यहाँ पर जरूरतमंद आके विनती करता है कि मेरी जरूरतों को पूरी करो, परंतु ये कहता है कि मेरे प्रयोजनों में ये सब कुछ नहीं है. परंतु यहाँ पर परमेश्वर की जो सुंदरता है वो ये है कि फिर भी यीशु मसीह ने उन जरूरतों को योग्य समय पर परिपूर्ण किया. When the road is rough, when the path is tough, remember when you wait for God's time, sometimes God will change his plan to address our request. याद रखिए कि जब मार्ग बहुत ही कठिन हो और रास्ते में बहुत ही कांटे हो, परंतु फिर भी ऐसे परिस्थितियों में भी जब हम परमेश्वर की प्रतीक्षा करते हैं तो याद रखिए परमेश्वर अपने प्रयोजनों को बदल कर भी हमारी जरूरतों पर ध्यान देगा और उसे परिपूर्ण करेगा. The best example is Mary in John's Gospel, chapter 20, verse 17, when the disciples were fearful, they were afraid of the Jews, and when they were hiding, here is Mary waiting to see the Savior who changed her life, who changed her identity. When she waited, the Bible says in chapter 20, verse 17, Jesus appeared and said, "Do not hold on to me, for I have not yet ascended to my Father." और फिर सबसे श्रेष्ठ उसका उदाहरण भी हमें मरियम मिलता है, जो यूहन्ना रचित सुसमाचार के 20वें अध्याय में हमारे लिए वर्णन किया गया है. जब यहूदियों और रोमन अधिकारियों के डर से वो चेले डर के घबरा के बैठे हुए थे, तब मरियम जो थी वो परमेश्वर की प्रतीक्षा कर रही थी, यीशु मसीह की प्रतीक्षा कर रही थी. और प्रतीक्षा के परिणाम स्वरूप जो प्रतिफल उसे मिला वो ये था कि यीशु मसीह फिर उसके सामने प्रकट हुए और यीशु मसीह ने उनसे कहा कि मुझे अभी मत पकड़, मुझे अभी मत छू, क्योंकि मैं अभी तक परमेश्वर मेरे प्रभु के पास वापस नहीं गया. 2020 was a year of toughness. 2021 may be a year of roughness. But remember, either you are in rough or tough atmosphere, but God is there who will make the way smooth for you. ये याद रख मेरे प्यारे मित्रों, 2020 का साल वो बहुत ही मुसीबतों से भरा हुआ साल था. 2021 का साल वो बहुत शायद ज्यादा संघर्षों से भरा हुआ साल हो, परंतु याद रखिए यीशु मसीह जो है, परमेश्वर पर जब अपना आधार रखते हैं तो परमेश्वर हमारी मुश्किलों को परिवर्तित करते हैं और उनमें हम आनंद देते हैं. The question number 4, when the road is rough, shall we give up? The pure answer, the simple answer is no. Waiting is not wasting. और पांच जो लाख जो प्रश्न चौथा है वो ये है कि जब रास्ते बहुत ही मुश्किल हो तो उसका मतलब क्या हम निराश हो जाए? जो जवाब है बहुत ही स्पष्ट है कि ऐसा कतई ना हो, परंतु हम परमेश्वर की प्रतीक्षा करें, क्योंकि प्रतीक्षा करना मतलब कि बर्बाद करना नहीं है. Jesus' response to Mary's request looks like a word of discouragement, but in the midst of a discouraging response, Mary asked the servants to do what he says, pointing to words of confidence. और इस मुश्किल समय में जब मरियम ने विनती की तो यीशु मसीह का जो प्रतिसाद था वो बहुत ही निराशाजनक था, परंतु इस निराशाजनक पूरे प्रतिसाद में भी मरियम ने चाकरों से सेवकों से कहा कि वो जैसा कहे वैसे करो. ये यीशु मसीह का उसका अटूट विश्वास दर्शाता है.
Jesus changed his plan and servants followed the task, resulting into a favorable situation, into a winning situation. यीशु मसीह ने अपने प्रयोजनों को बदल दिया और चाकरों ने उनकी कही गई आज्ञा का पालन किया. उसके अंत में हमने परिणाम स्वरूप में हमने ये देखा कि बहुत ही उत्साह भरा और उल्लास भरा और ऐसा अच्छा समय उनके जीवनों में आया. The final question which I wish to share this morning is, what matters the most? और पांचवा और आखिरी जो प्रश्न मैं आपके सामने आज सुबह रखना चाहता हूँ वो ये है कि सबसे जरूरी चीज क्या है. End result matters the most. अंत में जो परिणाम है वो सबसे ज्यादा जरूरी है. Verse 10 says, the steward said, every man serves the good wine first, and when men have drunk freely, then the poor wine, but you have kept the good wine until now. और फिर नौवे और दसवें पद में इस प्रकार लिखा है कि तो भोज के प्रधान ने दूल्हे को बुलाकर कहा कि हर मनुष्य पहले अच्छा दाखरस देता है और जब लोग पीकर छक हो जाते हैं तब मध्यम देता है, परंतु तूने अच्छा दाखरस अब तक रख छोड़ा है. In this new year 2021, three things are essential. ये नए साल 2021 के अंदर तीन चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण है. Number one, whom and when you invite Jesus in your life matters. कब और कैसे आप यीशु मसीह को अपने जीवन में निमंत्रित करते हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है. Second, how you take up the challenge matters. दूसरी बात, कैसे किस तरह से आप उस कोई भी जीवन की चुनौतियों का प्रतिसाद देते हैं वो महत्वपूर्ण है. The third, team work is essential to succeed in the task, but make sure with whom you associate matters. और तीसरी बात कि समूह में काम करना, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम करना सबसे महत्वपूर्ण बात है. My dear people of God, let me rewind the sermon by saying that the invitation of Jesus, the intervention of Mary turned the shame into sign. It is a sign of glory, a sign of joy, a sign of salvation. मेरे प्यारे मित्रों, मुझे आपको ये कहने दो कि यीशु मसीह को जब निमंत्रण की दिया गया, मरियम ने जब यीशु मसीह को विनती की, तब वो जो शर्म थी वो सम्मान में परिवर्तित हो गई. वो जो चिन्ह जो परमेश्वर यीशु मसीह ने उस काना के गांव में किया वो एक महिमा का चिन्ह था, वो एक आनंद से भरा हुआ चिन्ह था. So the message for this morning is, when you go through difficult moments of life, never ever quit. Wait upon God. Watch for His time. Definitely, you are waiting and you are watching. Be lead to winning. May God bless you all through these words. तो इसीलिए मेरे प्यारे मित्रों, आज के सुबह का जो मुख्य संदेश है वो ये है कि आप अपने जीवन में जब भी कोई मुश्किल परिस्थितियों में से गुजरे, संघर्षमय परिस्थितियों में से जब गुजरे, आशा को न छोड़ दे, प्रतीक्षा करे. प्रतीक्षा के परिणाम स्वरूप में आपको जो इनाम मिलेगा वो विजय जीतना होगा, और उसी तरह से हम हमारे जीवन में आगे बढ़ सकते हैं. Shall we close our eyes and look to our Lord in prayer? महान जीवित परमेश्वर प्रभु, हम आपको धन्यवाद देते हैं इस सुबह की. धन्यवाद देते हैं कि आपने नया दिन हमारे जीवन में जोड़ा. प्रभु, जिस प्रकार से हमने यूहन्ना दूसरा अध्याय 1 से लेकर 11 पद से कुछ भागों को हम समझा, प्रभु अनेक बार प्रभु हमारे जीवन में जब सवाल उठते समय इंतजार करने के बजाय प्रभु हम हमारी तरफ से पूरी मेहनत करते हैं और निराशा की लहर से होकर गुजरते हैं प्रभु, लेकिन मरियम के समान प्रभु हम इंतजार करने पाए प्रभु आपकी ओर, हमारी मन को हमारे हृदय को प्रभु जोड़ने पाए प्रभु. यह वर्ष प्रभु आपकी उपस्थिति का वर्ष होने पाए,
यह वर्ष प्रभु आपके महान उपकारों का वर्ष होने पाए प्रभु, आपकी बात जोहने के लिए प्रभु आप हम सबको सहायता करना प्रभु, सभी श्रोताओं को प्रभु पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से प्रभु हम आशीष देते हैं, आपकी वचन प्रभु उनके जीवन में दिन प्रतिदिन बने रहने पाए, सहायता करना अनुग्रह करना, यीशु मसीह के नाम से सुन और ग्रहण कर। अपिता परमेश्वर का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह की कृपा और पवित्र आत्मा की सहभागिता आज से सदा के लिए हम प्रत्येक के साथ हमेशा हमेशा के लिए होते रहे।